तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, स्क्रीन पे आप जो भी एयर गन्स या फिर रेप्लिका गन्स देखेंगे, ये नो लाइसेंस रिक्वायर्ड है। इनको इंडिया में रखने के लिए, यूज़ करने के लिए किसी भी टाइप के लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। बाय करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। जैसे ये पर्टिकुलर गन है ग्लॉक 17 CO2 BB गन। ये 177 कैलिबर के BBs फायर करती है। एंड ये पर्टिकुलर है वेबली की 2.5 पैलेट रिवॉल्वर। ये CO2 की मदद से पैलेट्स फायर करती है। इनको इंडिया में रखने के लिए, यूज़ करने के लिए कोई लाइसेंस की नीड नहीं है। बाय करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया डिलीवर करते हैं विद इन 7 days। कैश ऑन डिलीवरी ऑल्सो अवेलेबल। थैंक यू।